रुकिए रुकिए, ये न्यूज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि हमारे एस्ट्रोनॉट्स ये दावा कर रहे हैं कि अब सूरज से ओम की आवाज़ आने लगी है ना? और जो लोग शिव में विश्वास नहीं रखते थे, अब इसके पीछे पड़े हुए हैं। अब ये न्यूज़ सही है या गलत, वो तो अभी तक पता नहीं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा रेयर फैक्ट है। थैंक यू मिस्टर शुक्ला फैक्ट्स।